दोस्तों, चोर कौन सी गाड़ी को चोरी करके ले जा रहा है? आज उसका तो पापड़े बनेगा। तो चलिए देखते हैं। मुझे तो लगता है कि यही चोरी की गाड़ी है, लेकिन उसे देखने से पहले। बेटा, मेरे लिए तो तुमने बहुत लाइक सब्सक्राइब किए हो। आज अपने पापा के लिए तो एक लाइक और सब्सक्राइब कर दो, जो तुम्हारे लिए इतना मेहनत करते हैं। और अपने पापा के लिए एक प्यारा सा इमोजी कमेंट करो। ओ सेठ, ये चोर तो बच निकला।